तो हे गाइस, वेलकम सभी को हमारे चैनल पे। कैसे हो आप सभी लोग। और आज हम एक काम करने वाले हैं। आज हम आप लोगों के साथ शेयर करने वाले हैं कि किसी सीरियल्स का, किसी भी बैकग्राउंड म्यूजिक का साउंड्स और वो सब आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये साउंड वगैरह आप लोगों का आपके वीडियो में एडिटिंग करने के लिए यूज़ कर सकते हो। काफ़ी यूज़फुल साउंड वगैरह है सीरियल का, जो कि सैड मोमेंट, हैप्पी मोमेंट, सभी मोमेंट का साउंड है। यहाँ पर आप लोगों को सब मिल जाएगा। आप लोग यूट्यूब पर ऐसा साउंड ढूंढ रहे होंगे, लेकिन आप लोगों को नहीं मिल रहा होगा। मैंने भी ढूंढा था यूट्यूब पर, मुझे एक वीडियो मिला था जो कि डाउनलोडिंग डिस्क्रिप्शन था। डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड किया तो पूरा वीडियो आ गया था। आप लोगों को शायद जिप फाइल चाहिए होगा। पूरा वीडियो से काट करने में आप लोगों को बहुत ज़्यादा देरी हो जाता होगा। इसलिए आज मैं उन्हीं ऑडियो को जिप फाइल में लेकर आ गया हूँ। और क्या क्या ऑडियो है आप यहाँ पर सुन सकते हैं, सुन के उसका डाउनलोड कर सकते हैं। ड्राइव में मैं लिंक दे दूंगा जिप फाइल के, जहाँ पे आप लोगों को पूरे इफेक्ट के साथ सारे साउंड्स मिल जाएंगे। और चलो वीडियो को शुरू करते हैं। पहले आप लोग कुछ साउंड को सुन लीजिए।
तो गाइस आप सभी ने सुन लिया, डाउनलोड लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं और ड्राइव से लिंक दे दूंगा, आप जिप फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। और जिप फाइल कैसे एक्सट्रैक्ट करते हैं अगर आप लोगों को नहीं पता तो उसके लिए भी मैं, अगर आप लोग कमेंट करते हो तो उसके लिए भी मैं एक वीडियो बना दूंगा। तो आज के लिए टाटा बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। ये मेरा फर्स्ट वीडियो था, सपोर्ट कर देना भाई लोग।